तो देखो, बॉलीवुड और हॉलीवुड दोनों के वीएफएक्स और एडिटिंग को सेम किया जाएगा तो रिजल्ट ये होगा। कुछ भी करोगे? हाँ जी। चांद तारे तोड़ लाओगे? हाँ जी। सब क्या देखना पड़ रहा है। अब देखो मित्रों, मेरे को एक बात समझ में नहीं आती, चांद बगीचे में का फल है क्या जो आए दिन कोई भी धरती पे लाया जा रहा है? और ये बंदा तो शक्तिमान की रोजी रोटी पे सीधा अटैक कर रहा है यार।